गुड मॉर्निंग एवरीवन। दोस्तों आज 18 अगस्त 2021 ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਮੀਦ ਕਰਦਾ ਕਿ ਦੋਸਤੋ ਤੁਹਾਡੀ ਤਿਆਰੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੋਵੇਗੀ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਲ ਦੋਸਤੋ ਤੁਹਾਡੀ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਜੋ ਸਿਹਤ ਹੈ ਹੈਲਥ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਹੋਵੇਗੀ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦਵੋ ਕਿ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਅਤੇ ਪਿਕਚਰ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਕਲੀਅਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਦੋਸਤੋ ਅੱਜ ਦਾ ਜੋ ਸੈਸ਼ਨ ਹੈ ਉਸ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੈ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕੇ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਆਲ ਕਲੀਅਰ ਲਿਖ ਕੇ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਕਿ ਦੋਸਤੋ ਮੈਨੂੰ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਸਕੇ ਕਿ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਤਾਂ ਵੀਡੀਓ ਰੁਕ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਵੀਡੀਓ ਜੋ ਰੁਕ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ, ਵੀਡੀਓ ਰੁਕਣ ਦਾ ਵੀ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਡੋਂਟ ਵਰੀ ਸਟੂਡੈਂਟਸ। ਵੀਡੀਓ ਜੋ ਰੁਕ, ਹਾਂਜੀ, ਤਾਂ ਵੀਡੀਓ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਰੁਕੇਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੇ ਵੀਡੀਓ ਕਿਤੇ ਵੀ ਰੁਕਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕੋਈ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੇ ਵੀਡੀਓ ਕਿਤੇ ਵੀ ਜੋ ਜਾ ਕੇ ਰੁਕਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਹਾਂਜੀ, ਤਾਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅੱਜ ਦੇ ਵਿਚਾਰ, ਠੀਕ ਹੈ, ਥੋਟ ਆਫ ਦਾ ਡੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਥੋਟ ਆਫ ਦਾ ਡੇ। ਹਾਂਜੀ, ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਥੋਟ ਆਫ ਦਾ ਡੇ ਹੈ, ਬੜਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕੀ ਕੁਝ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਦੋਸਤੋ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੁਹਾਡਾ ਜੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪ੍ਰਤੀ ਜੋ ਐਟੀਟਿਊਡ ਹੈ ਉਹੀ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰਦਾ ਕਿ ਦੋਸਤੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨਾ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਅਚੀਵਮੈਂਟਸ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹੀ ਵੇਖੋਗੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਦੇ ਵੀ ਕਾਫੀ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਕਾਫੀ ਹੋਣਾ ਜਾਂ ਨਾ ਹੋਣਾ ਉਹ ਸਾਡੇ ਸੋਚ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਿਰਭਰ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਦੋਸਤੋ ਤੁਹਾਡਾ ਜੋ ਐਟੀਟਿਊਡ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪ੍ਰਤੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਐਗਜ਼ਾਮਸ ਪ੍ਰਤੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਤਿਆਰੀ ਪ੍ਰਤੀ, ਦੋਸਤੋ ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਅਖੀਰਲੇ ਵਕਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਦੋਸਤੋ ਸਿਰਫ ਇਸੇ ਫਿਕਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਜੌਬ ਮਿਲੇਗੀ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਜੋ ਹੈ ਜੋ ਤਾਨੇ ਮਿਲ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿਤੋਂ ਵੀ ਉਹ ਮੇਰੇ ਬੰਦ ਹੋਣਗੇ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਇਕਨੋਮਿਕਲੀ ਫਰੀਡਮ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲੇਗੀ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਅੰਦਰ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲੇਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਘੁੰਮ ਸਕਾਂ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਆਪਣੇ ਪੈਸੇ ਨਾਲ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਜਾ ਸਕਾਂਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਜੋ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਐਟੀਟਿਊਡ ਦੇ ਉੱਪਰ ਅਸਰ ਪਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਦੋਸਤੋ ਇਸ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹਿਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਐਗਜ਼ਾਮਸ ਬਹੁਤ ਨਜ਼ਦੀਕ ਨੇ। ਅਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਰਹੋ ਅਤੇ ਸੋਚੋ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਤਿਆਰੀ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਹੈ ਅਤੇ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਵਾਕਈ ਹੀ ਬਹੁਤ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੀ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਤਿਆਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਦੋਸਤ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨਵੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਪੋਸਟਾਂ ਭਰਨੀਆਂ ਨੇ, ਦੋਸਤੋ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਫਿਰ ਇੱਕ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਹੈ। ਕੱਲ ਨਿਊਜ਼ਪੇਪਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ ਆਈ ਸੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੀ ਸੀ, ਉਸ ਦੀ ਆਫੀਸ਼ੀਅਲ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਵੀ ਆ ਗਈ ਹੈ। ਦੋਸਤੋ ਜੋ ਪੁਲਿਸ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨੇ ਹੈ, ਦੋਸਤੋ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਬਿਊਰੋ ਆਫ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਨੇ ਸਿਵਲੀਅਨ ਸਪੋਰਟ ਸਟਾਫ ਲਈ, ਦੋਸਤੋ ਲਗਭਗ 680 ਜੋ ਪੋਸਟਾਂ ਨੇ ਉਹ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, 634 ਪੋਸਟਾਂ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਮਹਿਕਮਿਆਂ ਲਈ। ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਜੋ ਪੋਸਟਾਂ ਨੇ ਲੀਗਲ ਆਫੀਸਰ ਦੀਆਂ ਨੇ, ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਲੀਗਲ ਆਫੀਸਰ ਦੀਆਂ ਨੇ, ਫੋਰੈਂਸਿਕ ਆਫੀਸਰ ਦੀਆਂ ਨੇ, ਕੰਪਿਊਟਰ ਐਂਡ ਡਿਜੀਟਲ ਫੋਰੈਂਸਿਕ ਆਫੀਸਰ ਦੀਆਂ ਨੇ, ਆਈਟੀ ਆਫੀਸਰ ਦੀਆਂ ਨੇ, ਆਈਟੀ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਦੀਆਂ ਨੇ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਭ ਦੀ ਜੋ ਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਮਿਨੀਮਮ ਜੋ ਕੁਛ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਹੈ ਇੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ। ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੋਟੇ ਤੌਰ ਤੇ ਦੱਸ ਦਵਾਂ ਦੋਸਤੋ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਪੋਸਟਾਂ ਲਈ ਤੁਸੀਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਉਮਰ ਜੇ 18 ਸਾਲ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 37 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਪੋਸਟਾਂ ਫਿਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕੈਟਾਗਰੀ ਨਾਲ ਹੈ, ਓਬੀਸੀ ਨਾਲ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਤੁਹਾਨੂੰ 5 ਸਾਲ ਦੀ ਰਿਲੈਕਸੇਸ਼ਨ ਵੀ ਮਿਲੇਗੀ। ਲੇਕਿਨ ਦੋਸਤੋ ਇਹਨਾਂ ਪੋਸਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਲੀਗਲ ਆਫੀਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 7 ਸਾਲ ਤੁਸੀਂ ਐਜ਼ ਏ ਲੀਗਲ ਪ੍ਰੈਕਟੀਸ਼ਨਰ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ, ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਲੀਗਲ ਆਫੀਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 2 ਸਾਲ, ਫੋਰੈਂਸਿਕ ਆਫੀਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 7 ਸਾਲ, ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਮਿਨੀਮਮ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਪਿਊਟਰ ਲਿਟਰੇਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ 12 ਸਾਲ, ਉਸ ਆਈਟੀ ਆਫੀਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 7 ਸਾਲ, ਆਈਟੀ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਵਿੱਚ 2 ਸਾਲ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਏਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਇਹ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟਸ ਬਣਦੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਐਗਜ਼ਾਮਸ ਨੂੰ ਹੈ ਫਿਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਮੀਦ ਕਰਾਂਗਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਦਾਇਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਪੋਸਟਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਭਰਨੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਲ ਦੋਸਤੋ
ਜੋ ਕਨਸਟੇਬਲ ਦੀ ਭਰਤੀ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਐਂਡ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਕੈਡਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਦੀ ਅਖੀਰ ਦੀ ਜੋ ਤਾਰੀਖ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ 16 ਅਗਸਤ 2021 ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਜੇ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਇਹ ਫਿਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਫਿਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਸੁਨਹਿਰਾ ਮੌਕਾ ਹੈ ਇਸ ਦੀ ਡੇਟ ਐਕਸਟੈਂਡ ਹੋ ਕੇ ਹੁਣ 19 ਅਗਸਤ 2021 ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਮਤਲਬ ਕੱਲ ਸ਼ਾਮੀ 5 ਜਾਂ ਕੱਲ ਰਾਤੀ 12 ਵਜੇ ਤੱਕ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਨੂੰ ਫਿਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਾਂਸਟੇਬਲ ਦੋਸਤੋ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਐਂਡ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਕੈਡਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਠੀਕ ਹੈ 16 ਤੋਂ ਹੁਣ ਉਹ ਤਰੀਕ ਹੈ 19 ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਲ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਜੋ ਸਿਵਲਿੰਗ ਸਪੋਰਟ ਸਟਾਫ ਹੈ ਇਸ ਦੀ ਮੈਂ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਵੀ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਵਾਂਗਾ ਦੋਸਤੋ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਜੋ ਅਲੱਗ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਸ਼ਾਰਟ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਵੀ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੀ ਫਿਰ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਦੋਸਤੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਐਕਸਾਈਜ਼ ਦਾ ਪੇਪਰ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਮੈਂ ਆਲਰੇਡੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਫੀ ਵਾਰ ਦੱਸ ਚੁੱਕਿਆ ਕਿ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਜੋ 40 ਨੰਬਰ ਦਾ ਪੇਪਰ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੈਕਸੇਸ਼ਨ ਅਤੇ ਇੰਡਸਟਰੀਅਲ ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨ ਐਂਡ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਇਹ ਦੋਸਤੋ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏਗਾ 40 ਨੰਬਰ ਦਾ ਇਸ ਲਈ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਦੋਸਤੋ ਐਮਸੀਕਿਊ ਅਤੇ ਮੈਂ ਫੇਰ ਦੱਸਦਾ ਸਿਰਫ ਐਮਸੀਕਿਊ ਨਹੀਂ ਦੋਸਤੋ ਐਮਸੀਕਿਊਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਐਮਸੀਕਿਊਜ਼ ਦੀ ਐਕਸਪਲੇਨੇਸ਼ਨ ਕਰਾਂਗੇ ਹਰ ਇੱਕ ਟੌਪਿਕ ਨੂੰ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥਿਊਰੀ ਵੀ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ ਇਸ ਦੀ ਕੀਮਤ ਹੈ ਸਿਰਫ ਤੇ ਸਿਰਫ ₹499 ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਐਕਸਾਈਜ਼ ਦਾ ਐਗਜ਼ਾਮ ਬਹੁਤ ਸੀਰੀਅਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੈ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਬੈਨੀਫਿਟ ਇਸ ਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਲ ਦੋਸਤੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ PSPCL ਦਾ ਜੋ ਪੇਪਰ ਭਰਿਆ ਹੈ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਉਹ ਪੇਪਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ 70 ਨੰਬਰ ਦਾ ਡਿਗਰੀ ਲੈਵਲ ਫਾਈਨਾਂਸ ਹੋਣਾ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਵੀ ਜੋ ਸਾਡੇ ਜੋ ਕੋਰਸ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਦੋਸਤੋ ਸਾਡੇ ਨੰਬਰਾਂ ਤੇ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੋਰਸ ਵੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੀਜਾ ਦੋਸਤੋ ਮੈਂ ਅੱਜ ਦੇ ਕਰੰਟ ਅਫੇਅਰ ਟ੍ਰਿਬਿਊਨ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਕੱਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਜੋ PPSC ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਜੋ ਨੈਬ ਸਿੰਗਦਾਰ ਦਾ ਐਗਜ਼ਾਮ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਹੈ ਸ਼ੁਰੂ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਹੈ ਉਹ ਲਿਆ ਜਾਵੇਗਾ ਉਮੀਦ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਅਕਤੂਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣ ਦੀ ਇਸ ਦੀ ਪੂਰੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਉਸ ਲਈ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਤੋਂ ਫਰਾਈਡੇ ਤੋਂ ਸਾਡਾ ਕੋਰਸ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਦੋਸਤੋ ਅਤੇ ਟੈਸਟ ਸੀਰੀਜ਼ ਦੋਸਤੋ ਜਿਸ ਦੀ ਕੀਮਤ ਹੋਏਗੀ 999999 ਉਹ ਦੋਸਤੋ ਬਿਲਕੁਲ ਜੋ PPSC ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਬਣਾਈ ਗਈ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ PSSSB ਤੋਂ ਕਾਫੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ PPSC ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਕੁਐਸਚਨਸ ਪਾਏ ਗਏ ਨੇ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਇਸ ਦੀ ਕੀਮਤ 999 ਹੈ ਜੋ ਅੱਜ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬਾਕੀ ਕਾਂਸਟੇਬਲ ਲਈ PSPCL ਸੁਪਰਵਾਈਜ਼ਰ ਐਕਸਾਈਜ਼ ਐਂਡ ਟੈਕਸੇਸ਼ਨ ਦਾ ਫੁੱਲ ਕੋਰਸ ਕੋਆਪਰੇਟਿਵ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਦੋਸਤੋ ਸਾਡੇ ਜੋ ਹੈ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਬੈਚ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਕੋਂਬੋ ਪੈਕ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੇ ਦੋਸਤੋ ਜਿਸ ਦੀ ਕੀਮਤ ਹੈ ₹6000 ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਟ੍ਰਿਬਿਊਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਦੋਸਤੋ ਟ੍ਰਿਬਿਊਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਜੋ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਦੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਦੀ ਤਾਲਿਬਾਨ ਦੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ 2-3 ਦਿਨ ਤੋਂ ਦੋਸਤ ਨੂੰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋਵੋਗੇ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ 18ਵੀਂ 17ਵੀਂ ਸਦੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦ੍ਰਿਸ਼ ਹੋਏ ਪਏ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਜੋ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੋ ਤਾਲਿਬਾਨ ਦੇ ਜੋ ਜੋ ਟੈਰੋਰਿਸਟ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਫਿਰ ਜੋ ਵੀ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਤਾਂ ਉਹ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋਸਤੋ ਡੈਮੋਕਰੈਟਿਕ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਉਮੀਦਾਂ ਜਤਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਹੈ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ UN ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਮਾਨਤਾ ਵੀ ਦੇ ਦੇਵੇ ਹੋਰ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਮਾਨਤਾ ਦੇ ਦੇਣ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਿਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਹਾਊਸ ਦੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਕੁਰਸੀਆਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੋਸਤੋ ਉਹਨਾਂ ਲੜਕੀਆਂ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰਦੇ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਜੋ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਸੁਣ ਰਹੀਆਂ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਬਾਰੇ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੁਰਕਾ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਮੇਲ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਜਾਣ ਦੀਆਂ ਘੋਸ਼ਣਾਵਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਜੋ ਖਬਰਾਂ ਨੇ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕੱਲ ਜੋ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਹੈ ਜੋ ਤਾਲਿਬਾਨਸ ਦੇ ਉੱਥੇ ਰਿਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟੇਟਿਵਸ ਨੇ ਕਾਬੁਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਦੋਸਤੋ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਲਏ ਨੇ ਅਤੇ ਹਰੇਕ ਜੋ ਇੰਡੀਅਨ ਉੱਥੇ ਫਸਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੈ ਜੋ ਹੈ ਬਾਹਰ ਕੱਢਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਸ ਲਈ ਸਾਡਾ ਇਹ ਜੋ ਦੋਸਤੋ ਜਹਾਜ਼ ਹੈ ਸੀ ਗਲੋਬ ਮਾਸਟਰ ਪੇਪਰ ਲਈ ਬਹੁਤ ਕੋਈ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸੀ ਗਲੋਬ ਮਾਸਟਰ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਅੰਬੈਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਤੌਰ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸਭ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਹੈ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਬੁਲਾ ਲਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਸੁਪਰਵਾਈਜ਼ਰ ਦਾ ਨਾਮ ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਮਨਜੀਤ ਕੌਰ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਕੁਝ ਹੋਵੇਗਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਫਿਲਹਾਲ ਇੱਥੇ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਜੋ ਤਾਲਿਬਾਨ ਗਰੁੱਪ ਦਾ ਕੋ ਫਾਊਂਡਰ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਇੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਦੋਸਤੋ ਅਬਦੁਲ ਗਾਨੀ ਬਰਦਰ ਇਹ ਮੋਸਟ ਪ੍ਰੋਬਬਲੀ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਦਾ ਅਗਲਾ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਹੋਵੇਗਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਫੇਰ ਰਿਪੀਟ ਕਰਦਾ ਅਬਦੁਲ ਗਾਨੀ ਬਰਾਦਰ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਉਹਨਾਂ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਦੇਖਾਂਗੇ ਮੋਸਟ ਪ੍ਰੋਬਬਲੀ ਇਹ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਦੇ ਨਵੇਂ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਹੋਣਗੇ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਇੱਥੇ ਹੀ ਭਾਰਤ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਇੱਕ ਰਾਹਤ ਦੀ ਖਬਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਸਿਰਫ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਨਹੀਂ ਜੋ ਵੀ ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਦੋਸਤੋ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਸੁਵਿਧਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਦੇਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਈ ਵੀਜ਼ਾ ਫੋਰ ਅਫਗਾਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਜੋ ਵੀ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਦੇ ਲੋਕ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਥੇ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਣ
चाहे वह मुस्लिम हो, सिख हो, हिंदू हो, क्योंकि ज्यादातर दोस्तों मोस्ट प्रोबली थोनों मैं कल भी दस्या सी कि जो सिख या हिंदू परिवार ने अप्रोक्सीमेट 295 लोग काबुल के एक गुरुद्वारे में बैठे ने, उन्होंने कल एक वीडियो बना के भी लोगों को संदेश दिता है। तो दोस्तों बहुत जल्दी हो सकता है कि उन्होंने इंडियन गवर्नमेंट है जो है इंडिया के बुला लवे, लेकिन ई वीज़ा जो फैसिलिटी है वह सब लिए है, मुस्लिम भी है दोस्तों। उन्होंने कहा है कि यह फैसिलिटी 6 महीने रहेगी जारी, इस होएगा कि जो कोई भी इंडिया के आना चाहता है दोस्तों उसनों है इंडियन गवर्नमेंट है ई वीज़ा दे के इंडिया के बुला लवेगी। जे अफगानिस्तान के किसी भी बछिंदे लग रहा है कि उसको इंडिया आना चाहिए, इंडिया आना चाहता है तो वह ई वीज़ा लैके इंडिया आ सकता है। यह वीज़ा दोस्तों अमरजेंसी ई वीज़ा है जो बड़ी जल्दी डिजिटल तौर पर अफगान के लोगों का लग सकता है। इतने मैं फिर गल करना चाहूँगा सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट की। दोस्तों उत्थे गवर्नमेंट ने कहा कि नॉन मुस्लिम जिन्हिया भी मनोरिटीज़ ने इन देशों के पाकिस्तान अफगानिस्तान बंगलादेश के उन्होंने नागरिकता देने लिए साढ़े जो पैरामीटर है बहुत सौखे कर दिते, ठीक है। लेकिन इतने ई वीज़े दे विच इवन मुस्लिम्स भी कह दिता कि तुसी भी ई वीज़ा लैके इंडिया दे विच आ सकते हो, ठीक है। नाल नाल दोस्तों जो है मोदी साहब कह रहे हैं कि जी असं सारे जो इंडियनज़ उत्थे बैठे ने जल्दी तो जल्दी उन्होंने निकाल लवेंगे, ठीक है। तो किसी को कोई घबराने की जरूरत नहीं है। इस मुद्दे के उपर दोस्तों न्यूयॉर्क के भी मीटिंग्स हो रही ने, क्योंकि साढ़े जो फॉरन मिनिस्टर ने जयशंकर एस जयशंकर ऑलरेडी वह UNSC की यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी कौंसिल की मीटिंग लिए अमेरिका गए हुए हैं। उत्थे दोस्तों उन्होंने जो है उन्होंने जो फॉरन सैकटरी इंडिया के फॉरन मिनिस्टर बोलते हैं उत्थे फॉरन सैकटरी बोलते हैं, तो ब्लिंकन नाल मीटिंग करके दोस्तों इस सिचुएशन के उपर भी चर्चा की है जी, ठीक है। जसपाल कह रहे हैं सर वो तो कहते सानू कैनेडा या अमरीका भेज दो, हाँ जी। तो जसपाल जी जो कैनेडा अमेरिका वाले जो बुलाएंगे तो जी जरूर वो चले जाएंगे, लेकिन असी ऑफर दे देती है कि जी इंडिया के आना है तो आ जाओ, थोड़ा खुला स्वागत है, वड्डे दिल नाल स्वागत है। अमेरिका कैनेडा का जो है हजे तक कोई इस तरह का बयान नहीं आया, ठीक है। हो सकता आने वाले दिनों कैनेडा तो इस तरह के बयान आ सकते हैं, क्योंकि उत्थे जो है इंडियंस की या पंजाबियों की मेजोरिटी बहुत ज्यादा है, ठीक है। हाँ जी, तो गुड मॉर्निंग जी सबन, गुड मॉर्निंग दोस्तों। एक बार अगे वजन तो पहला जे सैशन अजे तक तुम लाइक नहीं किया लाइक जरूर कर दो, दोस्तों अजे तक जो शेयर नहीं किया अपने वट्सएप स्टेटस के उपर, अपने टैलीग्राम ग्रुप्स के उपर, अपने वट्सएप ग्रुप्स के उपर, तो दोस्तों उत्थे भी एक बार जल्दी ना इस शेयर कर सकते हो जी, ठीक है। तो दोस्तों जो है ये ही दोस्तों अफगान जो तालिबान ने उन्होंने कहा है कि असं जो वूमेन राइट्स ने, ठीक है, उन्होंने कोई बहुत ज्यादा हानि नहीं पहुंचावे, जो भी सरकारी कर्मचारी इतने काम कर रहे हैं वह अपनी मेहनत लगन नाल है काम करते रहे, वह पूरी तरह सुरक्षित ने, तो उन्होंने शांति बहाली ली है, विश्वास भी दिलाया है इंटरनेशनल मीडिया, ठीक है जी। तो दोस्तों जो सिचुएशन है बहुत ज्यादा खराब है, लेकिन हो सकता आने वाले दिनों आहिस्ता आहिस्ता सिचुएशन जो है बैटर हो जाए। लेकिन हवाई जहाज तो कल मैं BBC की खबर देख रहा, हवाई जहाज तो जदों दोस्तों जो है लोग उसके उपर चढ़ के जिम्मे रोडवेज के उपर लोग चढ़ते हैं, तो हवाई जहाज के उपर चढ़ के जो लोग जाते हैं कल देखे से परसों उस तो लोग डिगते देखे से, तो BBC ने दोस्तों कहा है कि यह है शताब्दी के जो है सीन ऑफ द जो है या ड्रास्टिक सीन ऑफ द जो है सेंचुरी ने इस तरह के सीन ने, क्योंकि दोस्तों असी कितने भी इतिहास के नहीं देखा कि लोगों को इन्नी ज्यादा काली पई हुई है कि जहाजा के उपर है जो है जिम्मे रोडवेज के उपर जो लोग जाते हैं दोस्तों बैठ बैठ के उस तरह के लोग है जा रहे थे, तो वाकई बहुत ही दर्दनाक सी, बहुत सारा 2 दिन तो है दोस्तों ये जो खबर है बहुत ज्यादा जो है छाई हुई है, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि बहुत जल्दी शांति बहाली हो जाएगी जी। जसपाल गर्ग जी थैंक यू सो मच। फिर दोस्तों अगली खबर है अज के न्यूज़पेपर तो, हालांकि मैं पहले फ्रंट पेज के उपर दोस्तों मैं कल भी दस्या से जो खबर से नवजोत सिंह सिद्धू की, नवजोत सिंह सिद्धू ने प्रगट सिंह जो हॉकी प्लेयर ने जलंधर कैंट तो MLA भी ने, तो उन्होंने दोस्तों जनरल सैकटरी बना दिता है पंजाब कांग्रेस कमेटी का, लेकिन क्योंकि एक रीजनल न्यूज़ है वो भी एक पार्टी नाल जुड़ी न्यूज़ है तो साढ़े लिए कोई ज़्यादा इंपोर्टेंट नहीं है जी, ठीक है। तो जो दोस्तों दूजे या तीजे पेज से यह एडवरटाइजमेंट है, ठीक है। वैसे ये एडवरटाइजमेंट गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा ने दी सी, ये स्कीम का नाम है दोस्तों प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, ठीक है। तो देखो शॉर्ट फॉर्म भी सानू पता होना चाहिए, ठीक है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। अब हम इस स्कीम दे विच है कि सानू पता होना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों ये है इस स्कीम दे विच है 5 किलो जो है दोस्तों कणक है दिती जा रही है फ्री राशन टू एलिजिबल परसन पर मंथ, तो दोस्तों 5 किलो है जो 5 किलो जो कणक है वो फ्री ऑफ कॉस्ट है प्रोवाइड करी जाएगी हर महीने, ठीक है। दोस्तों जो स्कीम विल बी लॉन्च्ड 10,000 फेयर प्राइस, दोस्तों ये जो स्कीम है 18 मतलब अज इसमें
लॉन्च किया जाएगा हरियाणा गवर्नमेंट के विच, ठीक है, हरियाणा के विच, ठीक है। तो दोस्तों जिस दे विच 5 किलो है जो जो कणक है वो जो एलिजिबल परसन पर मंथ है फ्री ऑफ कॉस्ट है प्रोवाइड करी जाएगी जी, ठीक है। तो दोस्तों प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, पिछे असी गल की सी यूपी दे विच भी जो है दोस्तों उज्ज्वला योजना है उसका सैकेंड वर्जन है गवर्नमेंट ने रिलीज किया। मैनू जल्दी नाल दसो कि ये जो उज्ज्वला योजना है ये किस नाल जुड़ी हुई है, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। मैं उम्मीद करना जल्दी नाल दसोंगे दोस्तों किस नाल जुड़ी है। फिर दोस्तों अगला प्रश्न मैंने दसो, प्रधानमंत्री उजाला योजना, ठीक है, उजाला योजना किस नाल जुड़ी है। हालांकि इसके प्रधानमंत्री नहीं लगता, सिर्फ उजाला ही है उसका नाम जी, ठीक है। तो प्रधानमंत्री उजाला योजना किस नाल जुड़ी हुई है यह भी मैनू दसो। सर मैं तो चाह बना बना देख, हाँ जी ओके पवित्र सिंह जी, चाह बना भी देखो, फिर उस तो बाद चाह नूं पींदे पींदे भी देखो, बहुत वधिया, ठीक है। देखना जरूरी है, समझना जरूरी है, ठीक है। तो उज्ज्वला टू, हाँ जी, तो दोस्तों जो है उज्ज्वला योजना है, ठीक है, तो जो जिसके उपर तुम चाह बना रहे हो, ठीक है, गैस चुल्हे नाल जुड़ी हुई है, उन्होंने रीफिलिंग नाल जुड़ी हुई है, ठीक है जी, वेरी गुड। जसपाल, अलीशा, अरजिंदर, ठीक है, मनजीत, नेहा, ठीक है जी, प्रियंका शरण, ठीक है। तो लाइट नाल नहीं, उज्ज्वला जो जुड़ी हुई है वह सिलेंडर नाल, लेकिन उजाला जरूर जो है एलईडी बल्ब नाल जुड़ी हुई है दोस्तों, ठीक है, जो एलईडी ने उन्होंने जुड़ी हुई है ताकि जो है लोगों को सस्ते दाम के उपर जो है ज्यादा रोशनी है प्रोवाइड की जा सके, एनर्जी कंजप्शन की भी इतने गल की गई है, ठीक है। कई बार ये जो स्कीम ने, ठीक है, इन्होंने नाम है दोस्तों, इन्होंने एक्चुअल जो इन्हों मोटिव दोस्तों ज्यादा मिलते जुलते नहीं होंगे ने, तो सू पता होना चाहिए। चलो एक स्कीम का होर मैनू है, फुल फॉर्म दसो जल्दी ना दोस्तों, DAY NRLM। रीसेंटली असं पिछले 2-3 हफ्तों के बहुत बार इस स्कीम के बारे अं गल कर चुके हैं, ठीक है, DAY NRLM। जल्दी ना तुम मैं दसोंगे, उम्मीद करता, ठीक है जी। फिर दो प्रश्न होर ने, वो तो ईजली दस दोगे, ठीक है। तो मिशन लाल लकीर किस नाल जुड़े, ठीक है, बहुत बार असं गल कर चुके हैं। आशीर्वाद स्कीम किस नाल जुड़ी हुई है जी, पंजाब गवर्नमेंट, ठीक है, बहुत बार असं कर चुके हैं, मैं उम्मीद कर रहा जल्दी दस देवोंगे, ठीक है जी, लाल लकीर, आशीर्वाद, ठीक है, हाँ जी। तो पर सब तो पहले DAY NRLM का फुल फॉर्म भी मैं जल्दी नाल तुसी दस देवो जी, ठीक है। तो जो है मैं इन्होंने इंतजार कर दें, ठीक है, क्योंकि साडा मेरी जो मैं स्टूडियो के बोल रहा दोस्तों थोड़े तक है 10 सैकेंड तक पहुँच रहे, 8-10 सैकेंड का टाइम लगता है, तो जो तुम लिखते हो वो भी मैं 8-10 सैकेंड बाद दिखता है, ठीक है। तो बच्चों ने देना दसता, जसपाल कह रहे हैं दीन दयाल अंतोध्याय, हाँ जी पूरा नाम दसो जसपाल, DAY, ठीक है, दीन दयाल अंतोध्याय योजना, ठीक है, हाँ जी। रजिंदर ने दस दिता नैशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन, वेरी गुड रजिंदर, ठीक है, जिसके तहत है जो नारी शक्ति से संवाद किया गवर्नमेंट ने, नरेंद्र मोदी ने 1650 करोड़ रुपया दिता सैल्फ हैल्प ग्रुप्स, वुमेन सैल्फ हैल्प ग्रुप्स, जी ठीक है। तो दीन दयाल अंतोध्याय योजना नैशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन, ठीक है, वेरी गुड, वेरी गुड। जो है मैं दस सकते हो लाल लकीर आशीर्वाद भी मैं दस सकते हो। मैं दोस्तों अगली खबर से पहुंचता हाँ जी, ठीक है। तो दोस्तों अक्सर जो है तुम देखा होगा कि न्यूज़ पेपर के पढ़ते हाँ, ठीक है जी। तो दोस्तों न्यूज़ पेपर के जो असी स्कूल के होंगे सी, तो दोस्तों उत्थे जरूर दोस्तों कितना कितने सुडूको जरूर कद ना कद जरूर खेडिया होगा जी, ठीक है, जिस दे विच है सानू जो है अल्फाबैट्स बनाने होंगे ने, ठीक है, एक तरह दुझारत बुझनिया होंगे ने, ठीक है जी। तो दोस्तों वो जो बुझारत ने उन्होंने आंसर अगले दिन आया करता सी, किन्ने स्टूडेंट ने जिन्होंने हजे भी, क्योंकि देखो दोस्तों ब्रेन स्टॉर्मिंग है, ठीक है, थोड़ा जो दिमाग ये तेज होंगे, कहा जाता है ना कि दिमाग जिन्ना यूज करते हैं, दिमाग में जिन्ना यूज करते हैं उन्ना ही यह तेज हों, ठीक है, बिना वरत्या जो दिमाग है दोस्तों किसी काम का नहीं हों। तो शायद जो नहीं खेडी तो खेडा करो, ठीक है, मैं थोड़ा जरूर सुजैसट करा दोस्तों, दिमाग लगता है उसका साड़ी वकैब भी इनक्रीज होंगी है, ठीक है, साढ़े जो है सोचने की शक्ति भी बढ़ती है, ठीक है। तो जरूर तुम यह कद ना कद जो सुडूको है खेडा होएगा, ठीक है। इस बारे में क्यों गल कर रहे हैं, लेकिन उस तो पहले मैं दस देव कि बच्चों ने दस दिता है जी, आशीर्वाद स्कीम है 51,000 रुपया है। अलीशा ये जो उसका जो शगुन से हूँ उसका नाम आशीर्वाद हो चुका है, ठीक है। जो दोस्तों बाकी भी दस दिता है कि जो लाल लकीर है वो उस जमीन नाल जुड़ी गल है जो किसी के भी नाम से नहीं है, इस स्कीम के तहत वो उसके नाम कर दी जाएगी जो भी वो उपर बैठा होगा, ठीक है। तो काफ़ी बच्चों ने दसिया है कि मैंने खेडनी नहीं आती गुरदीप, कोई गल नहीं जरूर खेडया करो, ठीक है, लाल लकीर के अंदर रजिस्ट्री होएगी प्रॉपर्टी की बिल्कुल। तो सुडूको, तो दोस्तों ये जो सुडूको गेम है जिसने जो है बनाई सी जो इसके गॉडफादर मने जाते हैं दोस्तों मक्की काजी, जापान के ने, टोक्यो के ने मक्की काजी। तो दोस्तों मक्की काजी की है कल
69 साल की उम्र डेथ हो गई है जी। ठीक है तो दोस्तों मक्की काजी द क्रिएटर ऑफ द पॉपुलर नंबर पजल। दोस्तों कई बार नंबर भी होंगे ने, कई बार होंगे ना कि जी सपोज करो ये जी पांच डब्बे ने, तो दोस्तों इन्हां विचों पांच बॉक्सर दे विच थोड़ी गिनती बनानी पैंदी है जी। इस तरह 1 2 3 4 5 दोस्तों इतने मैं लिखता 3 2 1 मतलब थोड़ा 1 2 5 मतलब इस तरह के नंबर भी तुम कर सकते हो, कई बार अल्फाबैट्स भी होंगे ने जी। ठीक है हाँ जी तो अमनदीप कौर लिख रहे हैं द लैंड विच इज नॉट रजिस्टर्ड एंड वेयर सम पीपल आर लिविंग दैट लैंड विल बी रजिस्टर्ड विद देमसेल्फ। हाँ जी बिल्कुल अमनदीप वेरी गुड। ठीक है आशीर्वाद शगुन स्कीम है 51,000। ठीक है हम सडुको से आज जल्दी ना तो दोस्तों इसके जो गॉड फादर ने मक्की काजी इन्हों की जो है 69 साल की उम्र के डेथ हो गई है। नंबर पजल सडुको हूज लाइफ वर्क वॉज स्प्रेडिंग द जॉय ऑफ पजल हैज डाइड हिज जापानीज कंपनी ऑन ट्यूजडे ही वॉज 69 एंड हैड बाई डक्ट कैंसर नोन एज द गॉड फादर ऑफ सडुको काजी क्रिएटेड द पजल टू बी ईजी फॉर द चिल्ड्रन एंड अदर हु डिडंट वॉन्ट टू थिंक टू हार्ड। तो दोस्तों जो है ये दोस्तों है बहुत वड्डी खबर है गॉड फादर ऑफ सडुको कहा जाता है दोस्तों मक्की काजी और दोस्तों एक पेपर के इसकी संभावना बहुत बहुत ज्यादा है जी। ठीक है बहुत ज्यादा है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है फिर दोस्तों अक्सर कहा जाता है ठीक है कि जो है दोस्तों दुनिया के दो तरह के लोग होंगे ने। ठीक है एक काम कर पहले जो लोग दोस्तों जो है वो जो है दसते रहते हैं कि असी ये किया असी वो किया असी ये कर देवे। ठीक है असी इन्नी मेहनत की। ठीक है जो ये कहेंगे ने। ठीक है मैं फिर रिपीट करता दुनिया के अक्सर दो तरह के लोग होंगे ने। ठीक है कि जो कहें कि असी ये काम कर दिता है या ये काम असी कर देवे या असी इन्ना काम किया इन्नी मेहनत की है। ठीक है जो सिर्फ कहेंगे ने और दोस्तों दूजे लोग होंगे ने जो है करके विखाते हैं। ठीक है जो मेहनत करते हैं दिन रात है दोस्तों एफर्ट लाते हैं। ठीक है अपने मिशन लिए अपने देश लिए अपने जो है काम लिए। तो दोस्तों अक्सर कहा जाता है कि जो दूसरे तरह के लोग ने ठीक है इन्हां विच जो है कॉम्पीटिशन बहुत घट होंगे क्योंकि लोग ही बहुत घट होंगे ने। ठीक है तो हमेशा दूसरे तरह के लोग बनने की है सानू ख्वाहिश करनी चाहिए है दूसरे तरह के लोग है बनना सानू चाहिए। ठीक है हुणे मैं गल्लां क्यों कर रहा ये गल्लां इसलिए कर रहे हैं दोस्तों कि उड़ीसा के जो मुख्यमंत्री ने जिन्हों का नाम है नवीन पटनायक तो दोस्तों जो है लाइमलाइट तो बहुत दूर रहते हैं। ठीक है बहुत ज़्यादा कोई मीडिया के नहीं रेंगे कोई बहुत ज़्यादा अपने आप को एप्रीशिएट नहीं करते गवर्नमेंट को एप्रीशिएट नहीं करते लेकिन दोस्तों जे वाकई ही इंडियन हॉकी टीम ने है जो लड़कियों की टीम ने जो ब्रोंज मैडल जितया है 41 ईयर्स तो बाद जो लड़कियों की टीम ने दोस्तों है चौथा स्थान हासिल किया है आस्ट्रेलिया वर्गिया वड्डिया टीमों हराया तो दोस्तों उस पिछे जो सब तो वड्डा जो असी कह सकते हाँ जो हाथ हो सकता दोस्तों वह हो सकता है इस इंसान का नवीन पटनायक का। ठीक है नवीन पटनायक तो पहले मैं गल करना जी बिल्कुल रजिंदर जपैनीज आर सो इंटैलीजेंट। ठीक है हर वर्क हार्ड इन साइलेंस लेट द सक्सैस मेक नॉइस। हाँ जी तो प्लीज़ लाइक एंड थैंक यू नेहा बिमरा एक बार जरूर दोस्तों है शेयर लाइक जरूर कर दो जो अज तक लाइक नहीं किया शेयर जरूर कर दो। तो दोस्तों ये जो मैं गल्लां इसलिए कर रहा कि लगभग अज तो दोस्तों कुछ महीने पहला तक कुछ साल तक एक डेढ़ साल पहला तक है इंडियन हॉकी टीम इंडियन वूमेन हॉकी टीम में दोस्तों एक भी स्पॉन्सर नहीं मिल रहा है। दोस्तों जो थोड़े को स्पॉन्सर नहीं होगा तो दोस्तों थोड़ा खाण पीन दी सहूलत नहीं मिलनगियां थोड़े लिए कपड़े नहीं बन सकनगे थोड़ू फॉरन जो तुम जा रहे हो थोड़े रहने का खर्चा दोस्तों थोड़ी हर एक छोटी तो छोटी जरूरत का थोड़े जो स्पोर्ट्स न जुड़े समान का जो खर्चा है कोई नहीं उठावेगा। तो दोस्तों अक्सर एक जो गल्लां ने कीतियां जांदियां ने इंडिया दे विच कि एक्सेप्ट क्रिकेट किसी भी होर गेम दे विच है गवर्नमेंट या कंपनीज पैसा इनवैसट नहीं कर दिया ने जी। ठीक है एक तो जिहड़ा सारे किते रोला पाउंदे हां जी बिल्कुल दूजा अपने काम करने विच लगातार है कामयाबी पाउंदे। तो दोस्तों ये जो स्पॉन्सर है ठीक है उस टाइम जो सब वड्डियां वड्डियां कंपनीज ने इवन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी जो है मना कर दिता तो उड़ीसा गवर्नमेंट ने दोस्तों नवीन पटनायक ने है 3 साल लिए इंडियन हॉकी टीम इंडियन वूमेन हॉकी टीम जो है स्पॉन्सर दिता सी इवन कहा जाता है कि जो इन्होंने पुराने स्पॉन्सर से उन्होंने तो भी 3 गुना ज्यादा जो पैसा दे के दोस्तों इन्होंने स्पॉन्सर किया ताकि यह जो प्लेयर्स ने अपना 100% दे सकन दोस्तों इन्होंने 100% अपना दिता भी 41 साल बाद दोस्तों। ठीक है तो हॉकी दे विच 1928 तो 1956 तक असी लगातार 6 गोल्ड मैडल जितते सी दोस्तों फिर 1968-1980 गोल्ड मैडल जितते 1980 तो बाद दोस्तों अज तक 41 साल हो गए से एक भी मैडल नहीं आया। तो दोस्तों उड़ीसा दे इस स्पॉन्सरशिप सदका इंडियन वुमेन हॉकी टीम एंड इंडियन मेन्स हॉकी टीम उत्थे गई दोस्तों उन्होंने बहुत बेहतर प्रदर्शन करके भी दिखाया दोस्तों सब तो वड्डी गल देखो जो वापस आए तो जी देखो पहला वह अपने पिंड गए दरबार साहब मत्था टेकया
दिल्ली दे विच है, बहुत सारे जो है मिनिस्टर्स नू मिले, लेकिन दोस्तों हुण 4-5-6 दिन बाद है जो भुवनेश्वर दे विच इन्हां नू बुलाया गया। ठीक है सब नू दोस्तों, तो देखो इत्थे कोई इन्हां ने करोड़ या 10 करोड़ रुपया नहीं दिता, असीं मैं पिछे थोड़े नाल गल भी कीती सी कि इन्ना इन्ना पैसा दिता जा रहा ते नौकरियां ਨੂੰ ਦੋਸਤੋ ਹੈ ਜੋ ਨੌਕਰੀਆਂ ਲਈ ਦੋਸਤੋ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਹੈ ਜੋ ਗਵਰਨਮੈਂਟਸ ਨੇ ਸਰਕਾਰੀ ਨੌਕਰੀਆਂ ਲਈ ਆਪਣਾ ਹੱਥ ਬੰਦ ਕਰ ਲੈਂਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੈਸਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ 10-10 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਅਸੀਂ ਸਭ ਨੂੰ ਦੇਵਾਂਗੇ ਅਤੇ ਜੋ ਸਟਾਫ ਟੀਮ ਹੈ ਸਟਾਫ ਹੈ ਜੋ ਟੀਮ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ 5-5 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਉਹ ਦੇ ਵੀ ਦਿੱਤਾ, ਲੇਕਿਨ ਦੋਸਤੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਗਲੇ 10 ਸਾਲ ਲਈ ਹੈ ਜੋ ਹਾਕੀ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਪੌਂਸਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਉੜੀਸਾ ਨੂੰ ਸਪੌਂਸਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹੈ ਜੋ ਨਵੀਨ ਪਟਾਇਕ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਜੋ ਮਹਾਨ ਕੰਮ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਜੋ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਇਆ ਹੈ ਨਵੀਨ ਪਟਨਾਇਕ ਨੇ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਇਆ ਹੈ। ਦੋਸਤੋ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦਵਾਂ ਕਿ 2023 ਦਾ ਹਾਕੀ ਵਰਲਡ ਕੱਪ ਵੀ ਉੜੀਸਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, 2023 ਦਾ ਹਾਕੀ ਦਾ ਵਰਲਡ ਕੱਪ ਦੋਸਤੋ। ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਹਾਕੀ ਗਰਾਊਂਡ ਵੀ ਹੈ ਉੜੀਸਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਦੋਸਤੋ, ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਰੁੜਕੇਲਾ। ਦੋਸਤੋ ਰੁੜਕੇਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਜੋ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਜੋ ਹਾਕੀ ਸਟੇਡੀਅਮ ਬਣਨ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਤਾਂ ਇੰਡੀਅਨ ਮੈਨਸ ਹਾਕੀ ਟੀਮ ਕੈਪਟਨ ਦੇਖੋ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਇਹੀ ਮਿੱਠਾਪੁਰ ਵਾਲੇ ਦੋਸਤੋ ਕਹੇ ਕਿ ਜੋ ਬ੍ਰੌਂਜ ਮੈਡਲ ਹੈ ਨਾ ਟੋਕੀਓ ਓਲੰਪਿਕਸ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜਿੱਤਿਆ, ਇਹ ਗਿਫਟ ਹੈ ਟੂ ਦਾ ਨੇਸ਼ਨ ਫਰੋਮ ਉੜੀਸਾ। ਤਾਂ ਇਹ ਜੋ ਗਿਫਟ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉੜੀਸਾ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਦੋਸਤੋ, ਤਾਂ ਉੜੀਸਾ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਗਿਫਟ ਕੀਤਾ? ਜੇ ਉੜੀਸਾ ਸਪੌਂਸਰ ਹੀ ਨਾ ਕਰਦਾ, ਉੜੀਸਾ ਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਸਪੌਂਸਰ ਹੀ ਨਾ ਕਰਦੀ, ਤਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜੋ ਲੜਕੇ ਬ੍ਰੌਂਜ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਦੋਸਤੋ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਣਾ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਸੀ। ਡੂਰਿੰਗ ਏ ਫੈਸਿਲਿਟੇਟ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਫੋਰ ਦਾ ਮੈਨਸ ਐਂਡ ਵੁਮੈਨਸ ਟੀਮ ਪਟਨਾਇਕ ਅਨਾਊਂਸ ਉੜੀਸਾ ਵਿਲ ਕੰਟੀਨਿਊ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਸਪੌਂਸਰਸ਼ਿਪ ਕਰੇਗਾ ਅਗਲੇ 10 ਸਾਲ ਲਈ ਜੋ ਉੜੀਸਾ ਹੈ। ਈਚ ਪਲੇਅਰ ਵਾਸ ਅਵਾਰਡਡ 10 ਲੱਖ ਐਂਡ 5 ਲੱਖ ਟੂ ਦਾ ਸਟਾਫ ਟੀਮ। ਤਾਂ ਦਿਸ ਬ੍ਰੌਂਜ ਮੈਡਲ ਮੇ ਹੈਵ ਬੀਨ ਵੌਨ ਬਾਈ ਅਸ ਐਜ਼ ਏ ਪਲੇਅਰਸ ਬਟ ਇਨ ਟਰੁੱਥ। ਬਟ ਦੋਸਤੋ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਟ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲੀ ਬਿਲੋਂਗਸ ਟੂ ਇੰਡੀਆ, ਏ ਗਿਫਟ ਫਰੋਮ ਦਾ ਆਨਰੇਬਲ CM ਫਰੋਮ ਨਵੀਨ ਪਟਨਾਇਕ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਿਜ਼ਨ ਕਰਕੇ ਹੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਜੋ ਮੈਡਲ ਹੈ ਜਿੱਤ ਪਾਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਗਿਫਟ ਹੈ ਦੇ ਪਾਏ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਜੋ ਹੈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਇਵਨ ਮਨਜੀਤ ਕੌਰ ਨੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਲਿਖੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਟਾਟਾ ਗਰੁੱਪ ਨੇ ਦੋਸਤੋ ਇੱਕ ਬੜਾ ਹੀ ਜੋ ਸੋਹਣਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜੋ ਪਲੇਅਰਸ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸੀ ਜੋ ਦੋਸਤੋ ਬ੍ਰੌਂਜ ਮੈਡਲ ਤੋਂ ਖੁੰਝ ਗਏ ਨੇ, ਮਤਲਬ ਚੌਥਾ ਸਥਾਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੰਡੀਅਨ ਵੁਮੈਨ ਹਾਕੀ ਟੀਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੋਸਤੋ ਅਦਿਤੀ ਅਸ਼ੋਕ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਮਲਜੀਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਜੋ ਹੈ ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੈ ਟਾਟਾ ਨੇ ਸਭ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਲਾਂਚ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਜੋ ਗੱਡੀ ਹੈ ਉਹ ਗਿਫਟ ਕਰਨ ਦੀ ਘੋਸ਼ਣਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜੋ ਮੈਡਲ ਨਹੀਂ ਜਿੱਤ ਪਾਏ ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ 100% ਐਫਰਟ ਲਾਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਨਿਊ ਲਾਂਚ ਗੱਡੀ ਹੈ ਟਾਟਾ ਗਰੁੱਪ ਹੈ ਦੇਵੇਗਾ। ਤਾਂ ਵਾਕਈ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਜੋ ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨ ਬਣਦਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਅਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਰਜਿੰਦਰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਜੀ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲੇ ਐਵੇਂ ਟੱਪੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਲੇਕਿਨ ਦੋਸਤੋ ਜੋ ਹੈ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਉਸ ਦਿਨ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਪੈਸਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਲਗਭਗ ਜੋ ਹੈ 35-40 ਕਰੋੜ ਦੇ ਲਗਭਗ ਹੈ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਪੈਸਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਜੀ। ਲੇਕਿਨ ਦੂਸਰੀ ਤਰਫ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਪਟਵਾਰੀ ਦੇ ਜੋ ਐਗਜ਼ਾਮਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਜੇ ਨਿਪਟਾਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਜੀ ਕਿ ਰਿਜ਼ਲਟ ਕਦੋਂ ਆਏਗਾ, ਪੇਪਰ ਦੂ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ, ਹੋਏਗਾ ਤਾਂ ਕਦੋਂ ਹੋਏਗਾ, ਨੈਬ ਤਹਿਸੀਲਦਾਰ ਦੀ ਖਬਰ ਲੱਗੀ ਸੀ ਕਦੋਂ ਹੋਏਗਾ, ਦੂਸਰਾ ਜੇਲ੍ਹ ਵਾਰਡਨ ਦੀਆਂ ਜੋ ਤਰੀਕਾਂ ਜੋ ਹੈ ਕਲੈਸ਼ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ ਜੀ। ਕੱਲ੍ਹ ਜੋ ਹੈ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਮਿਊਂਸੀਪਲ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਦਾ ਵੀ ਐਗਜ਼ਾਮ ਸੀ, ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਲ ਸਬ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਦਾ ਵੀ ਐਗਜ਼ਾਮ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇਗਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਦੋਨੋਂ ਐਗਜ਼ਾਮ ਭਰੇ ਨੇ। ਫਿਰ ਦੋਸਤੋ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੈ ਐਕਸਾਈਜ਼ ਕਦੋਂ ਹੋਏਗਾ, PSPCL ਕਦੋਂ ਹੋਏਗਾ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਥਰਡ ਵੇਵ ਲਈ ਕੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਨੇ, ਤਾਂ ਇਹ ਬੜੀਆਂ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਦੋਸਤੋ ਜੋ ਇਹ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹੈ ਸਾਰੇ ਜੋ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੂੰ ਜਲਦੀ ਹੈ ਸੋਰਟ ਆਊਟ ਕਰੇਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਜੋ ਹੈ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕਰਨਾ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਅਤੇ ਸੋਰਟ ਆਊਟ ਕਰਨਾ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਹੈ ਜੀ। ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰੇ ਜੋ ਮਸਲੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੱਲ ਕਰੇਗੀ ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਜੋ 2 ਸਾਲ ਤੋਂ 4 ਸਾਲ ਤੋਂ ਜੋ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਹਨਤ ਦਾ ਜੋ ਮੁੱਲ ਹੈ ਜ਼ਰੂਰ ਮੋੜੇਗੀ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਦੋਸਤੋ ਅੱਗੇ ਜੋ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੇ MCQs ਦੇ ਉੱਪਰ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਜ ਦੇ MCQs ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕਰੰਟ ਅਫੇਅਰਸ MCQs ਦੋਸਤੋ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਮੀਦ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਇਹ ਜੋ ਦੋਨੋਂ ਜੋ ਹੈ ਜੋ ਟ੍ਰਿਬਿਊਨ ਦੀਆਂ ਨਿਊਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਸਮਝ ਆ ਗਈਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਅਤੇ ਜੋ ਦੋਨੋਂ ਦੋਸਤੋ ਬਿਲਕੁਲ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਟ੍ਰਿਬਿਊਨ ਜੋ ਹੈ ਅੱਜ ਦਾ ਸਮਝ ਆ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜ਼ਰੂਰ ਇਸ ਸੈਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਅਤੇ ਲਾਈਕ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦਵੋ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਲ ਮੈਂ ਦੋਸਤੋ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜੋ ਇੰਡੀਅਨ ਜੋ ਕ੍ਰਿਕਟ ਟੀਮ ਹੈ ਉਹ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਤ ਗਈ ਹੈ ਜੀ ਦੂਜਾ ਟੈਸਟ ਮੈਚ। ਠੀਕ ਹੈ ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਖਬਰ ਸੀ। ਫਿਰ ਦੋਸਤੋ ਜੋ ਖਬਰ ਸੀ ਕਿ ਜੋ ਸੈਬੀ ਤੋਂ ਜੁੜੀ ਖਬਰ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਸੈਬੀ ਨੇ ਹੈ ਦੋਸਤੋ IPO ਲਈ ਜੋ ਮਿਨੀਮਮ ਜੋ ਲੌਕ ਇਨ ਪੀਰੀਅਡ ਹੈ 3 ਸਾਲ ਤੋਂ ਘਟਾ ਕੇ ਹੁਣ ਸ਼ਾਇਦ 1 ਸਾਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਅੱਜ ਇਹ ਖਬਰ ਆਈ ਹੋਈ ਸੀ। ਫਿਰ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਖਬਰ ਸੀ
अमेरिका ने कहा है कि जो साड़ियां फोर्सेस नु वापस बुलाने का फैसला सी वो गलत नहीं है, साडे लिए जरूरी सी क्योंकि साडा पैसा साडे रिसोर्सेज लग रहे सी। इस तरह दी बहुत सारी होर भी खबरां सी, लेकिन जो इंपोर्टेंट खबरां ने मैं थोड़े नाल ऑलरेडी शेयर कर चुका हां जी। ठीक है जी, तरजिंदर कह रहे ने जी अनपढ़ बैठे ने उपर जो सानू सारियां नु कंट्रोल कर रहे ने। ठीक है जी, हां जी पंजाब कोई एग्जाम मैनू नहीं लगता बिना केस तो सिरे लगू। हां जी ਤਾਂ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਚਲੋ ਦੋਸਤੋ ਉਮੀਦ ਕਰੀਏ, ਠੀਕ ਹੈ ਉਮੀਦ 'ਤੇ ਹੀ ਦੁਨੀਆ ਖੜੀ ਹੈ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਪਹਿਲਾ ਜੋ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਹੈ ਜੀ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਉਸੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਦੋਸਤੋ, ਜਿਸਦਾ ਮੈਂ ਦੋਸਤੋ ਜੋ ਹੈ ਕੱਲ੍ਹ ਜੋ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਸਰ ਕੋਆਪਰੇਟਿਵ ਲਈ ਹੈ ਬੈਂਕਿੰਗ ਕਰਾ ਦਿਆ ਕਰੋ, ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਉਹ ਵੀ ਸਟਾਰਟ ਕਰਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਜ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ, ਦੋ ਚਾਰ ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਾਵਾਂਗਾ, ਅੱਗੇ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਇੱਕ ਸੈਸ਼ਨ ਮੈਂ ਰੱਖਾਂਗਾ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਵਕਤ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਬੈਂਕ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਹੈ, ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਨ ਧਨ ਯੋਜਨਾ ਦੋਸਤੋ जो है जो गवर्नमेंट आई सी मोदी गवर्नमेंट आई सी तो 2014 इन्होंने दोस्तों ये जो स्कीम है दोस्तों ये शुरू की सी जिसके रीसेंटली दोस्तों 7 साल है पूरे हुए ने। ठीक है, लेकिन मैं ये जो पहले प्रश्न पहली लाइन पढ़ने तो पहले ही दस दवा दोस्तों एक्चुअल दे विच ये जो जनधन योजना सी जिस दे विच लोगों के खाते खोले गए सी दोस्तों जो है बैंक अकाउंट खोले गए सी, ये स्कीम एक्चुअल दे विच मनमोहन सिंह गवर्नमेंट ने स्टार्ट की सी जिसका नाम से स्वाभिमान। ठीक है जी, तो मोदी गवर्नमेंट ने दोस्तों इस स्कीम का नाम चेंज करके की कर दिया सी प्रधानमंत्री जन धन योजना। मनमोहन गवर्नमेंट की सब तो वड्डी फेलियर रही कि उस स्कीम नू लोकां तक पहुंचा ही नहीं पाई, प्रमोट ही नहीं कर पाई। नरेंद्र मोदी ने आंदी दोस्तों इसका नाम भी चेंज किया, इस नू प्रमोट करने की काफ़ी कोशिश की, लगभग हर इंडिया के इंसान का दोस्तों बाय हुक बाय क्रुक, मैं बाय हुक बाय क्रुक क्यों कह रहा क्योंकि दोस्तों जो टाइम ही इस तरह का आ चुका है पिछले 2-3 स्पेशली नोटबंदी तो बाद कि जे थोड़े कोल खाता नहीं है तो दोस्तों थोड़ी जो है आम जो जिंदगी है बहुत ज़्यादा अफेक्ट होंगी है। अज के टाइम के खाता होना एक बहुत ही कंपलसरी चीज़ हो चुका है जी। ठीक है, इस तो बिना क्योंकि कैश के विच है जो कम है आहिस्ता आहिस्ता बहुत घटता जा रहा है। तो दोस्तों दसना है कि इन्होंने रिलेटेड 3 पॉइंट कि ठीक ने कि गलत ने। तो दोस्तों पहला पॉइंट है ये जो स्कीम है 2014 नरेंद्र मोदी ने लॉन्च की सी जिसका स्लोगन दिता सी मेरा खाता भाग्या विधाता। ठीक है दोस्तों, अते इस स्कीम का जो मोटिव की फाइनेंशियल इनकलूजन, फाइनेंशियल इनकलूजन का मतलब है दोस्तों कि हर इंसान का जो है खाता है असी खोलना है, बैंक अकाउंट है खोलना है, उसका मेन मोटिव यही दिता गया सी कि जो दोस्तों गवर्नमेंट नाल जुड़िया जिन्या भी स्कीम ने उन्होंने पैसा कैश की बजाय जो है हुण अकाउंट ट्रांसफर होकर थोड़े तक जाए ताकि दोस्तों डायरैक्ट बेनीफिट ट्रांसफर हो सके। DBT जिवें तुहानू सब नू पता होएगा कि सिलेंडर सानू सस्ते मिलिया करदे सी। ठीक है, लेकिन हुण सानू सिलेंडर सस्ते मिलते हैं नहीं, हुण सानू सिलेंडर सस्ते नहीं मिलते, लेकिन सिलेंडर दोस्तों उसकी जो सबसिडी का पैसा है हुण साडे ओह अकाउंट दे विच ट्रांसफर होकर आउंदा है। ठीक है, तो दोस्तों हुण सिलेंडर सस्ते नहीं मिलते, उसनू DBT जो बेनीफिट ट्रांसफर है अकाउंट के थ्रू सानू है उसका पैसा आता है जी। ठीक है, तो दोस्तों जो है गुरविंदर भी काफ़ी गुस्से च लग रहे हैं, अनपढ़ नहीं ने, अनपढ़ तो ईमानदार होंगे जेकर ये पढ़े लिखे बेईमान ने। हाँ जी, तो गुरविंदर भी काफ़ी गुस्से के ने। ठीक है, रजिंदर भी काफ़ी स्टूडेंट ने गुस्से के लिख रहे हैं, चलो कोई गल नहीं, सवेरे सवेरे आप गुस्सा नहीं करना। ठीक है, दूसरी जो दोस्तों जो है इस पॉइंट है कि इस खाते 20,000 रुपये की ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी मिलती है। दोस्तों ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी की होंगी है, ओवरड्राफ्ट का मतलब होंगे कि जे थोड़े खाते दे विच पैसे नहीं भी ने फिर भी तुसी कुछ अमाउंट तक अपना पैसा है ATM तो कढ़ा सकते हो, मतलब क्रैडिट कार्ड की तरह तुसी ला लो ना कि क्रैडिट कार्ड दे विच पैसे थोड़ा होंगे ने लेकिन असी की करते हैं उतों असी क्रैडिट ले सकते हैं बैंक तो। तो दोस्तों वो जो असी लोन लैण की फैसिलिटी है उसनों बोलिया जाता है ओवरड्राफ्टिंग फैसिलिटी। तो इन्होंने कहा है कि जे कोई भी खाता खोलता है उस दे विच लोगों को 20,000 की जो है ओवरड्राफ्ट की भी फैसिलिटी मिलती है। ठीक है, अते दोस्तों तीजा पॉइंट है ग्लोबल फाइनडेक्स डाटाबेस के अकॉर्डिंग जो दोस्तों वर्ल्ड बैंक ने तैयार किया, 80% लोगों के जो 15 साल तो उपर ने दोस्तों जो है खाते खुल चुके हैं जी। ठीक है, दसना है इन्होंने किहड़े पॉइंट ठीक ने किहड़े पॉइंट गलत ने जी। ठीक है, तो दोस्तों इन्होंने है असी जो देखिए सही जो आंसर है साडा वह है ओनली ANC। ठीक है जी, तो दोस्तों ये 2014 मोदी साहब ने लॉन्च की थी। ठीक है, और दोस्तों इस जो है जो 16 या 17 अगस्त में लॉन्च किया गया 2014। ठीक है, और दोस्तों 80% तो ज़्यादा लोगों के खाते 15 साल तो उपर खुल चुके हैं जी। ठीक है, और दोस्तों ओवरड्राफ्टिंग फैसिलिटी 20,000 की बजाय कितनी है
10,000 की फैसिलिटी है, 10,000 की जो जनधन अकाउंट के विच है सारे अकाउंट होल्डर्स नूं मिलती है जी। ठीक है, तो दोस्तों 10,000 रुपया तुसी अपना पैसा उतों कढ़ा सकते हो, जे थोड़ा बैंक के विच पैसे नहीं ने फिर भी तुसी पैसा कढ़ा सकते हो जी। ठीक है, हाँ जी, तो बिल्कुल जी जय सोलंकी जी, करंट अकाउंट ते ओवरड्राफ्ट दी, लेकिन दिस इज द स्पेशल केस, जदों जनधन योजना के तहत भी सानू जो है 10,000 रुपया है कढ़ा सकते हो। ठीक है, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जनधन योजना इसका पुराना नाम की सी थोनों मैं दस दिता दोस्तों, स्वाभिमा। ठीक है, इसे नाल मैं ना दो तीन होर इंपोर्टेंट चीज़ा दस देना दोस्तों, जिम्मे कि एक होर स्कीम होंगी सी मनमोहन सिंह के टाइम पीरियड की, स्वलंबन, जिस दे विच सब दी सी पेंशन दोस्तों, जिसनों असी है पेंशन नाल रिलेटेड स्कीम सी कि असी जो है बुजुर्ग लोगों है हर बंदे दी है एक मिनीम पेंशन तय कर देंगे दोस्तों, इसका भी नाम चेंज किया गया सी अटल पेंशन योजना, स्वलंबन अटल पेंशन योजना, स्वाभिमान प्रधानमंत्री जनधन योजना दोस्तों, इन दोनों के नाम याद रखने हैं। फिर असं अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है कि 75 ईयर आजादी के दोस्तों हो चुके हैं दोस्तों, आजादी के इस 75 ईयर सैलीब्रेशन के दोस्तों अमृत महोत्सव, मैं बहुत बार रिपीट कर चुके हैं, इस ईवेंट का नाम है अमृत महोत्सव दोस्तों, जिस प्रधानमंत्री गवर्नमेंट है अपने 75 ईयर सैलीब्रेट कर रही है, तो दोस्तों उन्होंने अनाउंस किया है कि 75 टू बी रोल्ड आउट इन 75 वीक्स, तो दोस्तों उन्होंने कहा है कि असी 75 ट्रेन दोस्तों है शुरू करने वाले हाँ, उन्होंने ट्रेन का नाम की होएगा। ठीक है, अते ये जो ट्रेन दोस्तों अगले 75 हफ्तों के, ठीक है, 75 हफ्तों के है जो दोस्तों जो है स्टार्ट कर दी जाएगी, जो इंडिया के हर एक कोने दूसरे कोने जोड़नगियाँ, तो कनैक्टिविटी होर बैटर कर दोस्तों, इनका नाम की है गतिमान एक्सप्रैस, वंदे भारत एक्सप्रैस, इंटरसिटी एक्सप्रैस, हाइपरलूप एक्सप्रैस, राजधानी एक्सप्रैस जी। ठीक है, तो दोस्तों अगले 75 हफ्तों के हिंदुस्तान का एक कोना दूजे कोने कनैक्टड हो जाएगा, इतने स्पैशली जिम्मे नॉर्थ ईस्ट के बहुत घट कनैक्टिविटी है दोस्तों, कश्मीर नाल बहुत घट कनैक्टिविटी है, तो सारा हिंदुस्तान है कनैक्टड कर दिया जाएगा। और दोस्तों इसका जो नाम होएगा जी, जसपाल ने, नेहा ने, वासु ने, अजय ने, हाँ जी अजय तरवंडी साबो, हाँ जी, तो जस्सी जसपी कौर ने, रजिंदर ने, सब ने इसका सही आंसर दे दिता है, इसका जो सही आंसर दोस्तों वंदे भारत एक्सप्रैस जी। ठीक है, तो दोस्तों 75 हफ्तों के दोस्तों इस है जो है पूरे हिंदुस्तान को कनैक्टेड कर दिया जाएगा, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका जो है प्रयास फॉर द कंट्री फॉर द नेक्स्ट अगले 25 साल के असी देश को बहुत अगे है लेके जाना है। ईवेंट दोस्तों जो असी 75 ईयर सैलीब्रेट कर रहे हैं इसका नाम है अमृत महोत्सव। ठीक है जी, फिर दोस्तों तीजा प्रश्न है दोस्तों दसना है कि एक जो ब्रांड नेम है सोन चिड़िया दोस्तों, ब्रांड नेम जिवें असीं कहने ना कि पंजाब का दुध का ब्रांड केड़ा है वीरका, हरियाणा के दुध का ब्रांड केड़ा है जी वीटा, ठीक है, राजस्थान के दुध का ब्रांड केड़ा है जी सरस, उत्थे दोस्तों दसना है कि एक नवा जो ब्रांड बनया है सोन चिड़िया दोस्तों, टू प्रमोट मार्केट प्रोडक्ट्स ऑफ सेल्फ हेल्प ग्रुप्स दोस्तों, सेल्फ हेल्प ग्रुप की होंगे ने काफ़ी बार दस चुके हैं थोनों दोस्तों, जो है पिंडा के शहरों के कितने भी जो है जो मेल या फीमेल दोस्तों जो है जिन्हों को पैसा नहीं हों ज़्यादा, तो जो मिल के दोस्तों कोई काम इनिशिएट करना चाहते हैं, तो जो बैंक उन्होंने पैसा प्रोवाइड करते हैं उन्होंने एंटरप्रीन्योरशिप लिए, तो 10-12 लोग जो तो मिलकर काम करते हैं उसमें असं सेल्फ हेल्प ग्रुप बोलते हैं। तो दोस्तों मार्केट प्रोडक्ट्स में प्रमोट करने इस सोन चिड़िया नाम का जो ब्रांड है किस मिनिस्ट्री ने है रीसेंटली डिवेलप किया है, रूरल डेवलपमेंट, कॉरपोरेट अफेयर, हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर, फाइनेंस या कंज्यूमर अफेयर जी। ठीक है, तो दोस्तों जो है मार्केट प्रोडक्ट्स नु है लॉन्च करना है, और दोस्तों इसका जो सही आंसर है, हाँ जी वासु शर्मा ने फिर बाजी मार ली है जी। ठीक है वासु, वाकई हर रोज मैं देखदा कि तुसी 3-4 स्टूडेंट्स दे विचों एक हो जो सब तो पहला जो है आंसर देने हो जी। ठीक है, सुदेश सिंह जी, ठीक है, तो जो सुदेश सिंह सोई थोड़ा भी आंसर बिल्कुल ठीक है, एग्जैक्ट आंसर इज हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर मिनिस्टर दोस्तों, इन्होंने सोन चिड़िया नाम का ब्रांड बनाया, तो सब को पता होगा जो मिनिस्टर ने जल्दी ना दसो, ओनली सिख इन द मोदी मिनिस्ट्री, ओनली सिख इन द मोदी मिनिस्टर के दोस्तों जो इस जो मिनिस्ट्री के जो मालिक ने जो ये मिनिस्टर ने जी, जल्दी ना उन्होंने मैनू नाम भी दसो। मैं चौथे प्रश्न की तरफ चलते हैं दोस्तों, अगला जो प्रश्न है वो ये है कि गुजरात के जो सिटी है ना काफ़ी बार गल कर चुके हैं, ये दोस्तों एक फाइनैशियल सिटी है। ठीक है, जिथे जो मल्टीनैशनल कंपनीज के जस्ट हैडक्वाटर होफिसर्स हो गुजरात के सिटी जो है 2013-14 तो बन रही है, तो काफ़ी हद तक ये तैयार हो चुकी है, आम लोगों दोस्तों इतने कोई घर वगैरह नहीं होगी, सिर्फ मल्टीनैशनल कंपनीज इतने काम करनगियाँ जो वड्डिया कंपनियां ने। तो दोस्तों रीसेंटली दसना है
ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜੀ ਇੰਡੀਅਨ ਕੰਪਨੀ ਹੈ ਉਸਨੇ ਆਪਣਾ ਦਫ਼ਤਰ ਦੁਬਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਆਪਣਾ ਹੈੱਡਕੁਆਰਟਰ ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ ਆਪਣਾ ਜੋ ਹੈੱਡਕੁਆਰਟਰ ਹੈ ਆਪਣਾ ਜੋ ਦਫ਼ਤਰ ਹੈ ਉਸਨੇ ਦੁਬਈ ਤੋਂ ਹੁਣ ਗ੍ਰਿਫਟ ਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਉੱਥੇ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਇੱਥੇ ਇਸਦਾ ਫੁੱਲ ਫੋਰਮ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਆਏਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਗੁਜਰਾਤ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਟੈਕ ਸਿਟੀ ਹਾਂਜੀ हाँ बिल्कुल ठीक है जी गुजरात इंटरनेशनल फाइनेंशियल टैक्स सिटी ठीक है फिर भी मैं आई तो जो इंटरनेशनल लिखा है इतने थोड़ा जा डाउटफुल हाँ जो किसी बच्चे को पता है तो जरूर दस दवो शायद यही फुल फॉर्म होएगा गुजरात इंटरनेशनल फाइनेंशियल टैक्स सिटी जी ठीक है तो दोस्तों इसका जो करैक्ट आंसर है फिर जो है कई बच्चों ने जिस रजिंदर है मनजीत जो है मनजीत कौर है अजय तलवंडी नवजोत कौर जसपाल जय सलंकी वेरी गुड सारे बच्चों ने इसका करैक्ट आंसर दे दिया दोस्तों जी आई सी ठीक है जनरल इंश्योरेंस कारपोरेशन ऑफ इंडिया ठीक है तो दोस्तों जो है जनरल इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया है ठीक है तो ए इसने अपना जो दोस्तों जो क्वार्टर है अपना हेडक्वार्टर है दुबई तो गिफ्ट सिटी है वह चेंज कर लिया है जी ठीक है वेरी गुड तो दोस्तों अते जो हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर मिनिस्टर की गल की सी बच्चों ने सही दस दिता है कि ये जो मिनिस्टर ने वह ने जी साढ़े दोस्तों वह ने साढ़े हरदीप पुरी जी ठीक है तो हरदीप पुरी वॉज द मिनिस्टर जी ठीक है फोर्थ क्वेश्चन फोर्थ तो बाद असं अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं जी ठीक है तो रजिंदर दस सर इंटरनेशनल नहीं इंफ्रास्ट्रक्चर है ओके ओके ठीक है दोस्तों ये आई तो जो है मैं इंटरनेशनल दसिया इंफ्रास्ट्रक्चर है जी ठीक है गुजरात इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंशियल टैक्स सिटी ठीक है फिर पंजवा क्वेश्चन ठीक है पंजवा क्वेश्चन है दसना है दोस्तों जाम्बिया के नवे प्रेजिडेंट कौन ने ठीक है रेयर चांस है पंजाब एग्जाम्स के आए तो इसलिए ज्यादा मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा दोस्तों दूजा ऑप्शन है हैकंदे हिचलमा ठीक है नाम बहुत औखे ने यार ठीक है हैकंदे हिचल लिमा ठीक है तो दोस्तों ये जो प्रेजिडेंट ने जैम्बिया ने ठीक है अते दोस्तों है इन्हों नाम असी नाम याद रखना है जी ठीक है इतने मैंने जल्दी ना दसो मैं दसिया कि स्टार्टिंग दे विच जो मेरे नाल शुरुआत दे विच जुड़े हुए सी कि जो अफगानिस्तान के होने वाले प्रेजिडेंट होणगे लगभग उही होणगे तो उन्हों का नाम दसो जल्दी ना जी ठीक है दोस्तों ठीक है उम्मीद करते हैं थोड़ा याद होएगा जी ठीक है उम्मीद करते हैं तो इन्हों का जो नाम है जाम्बिया का हैकंदे हिचल लिमा आप एक ही चीज़ याद रख सकते हैं हैकंदा याद रख सकते हैं जैम्बिया हैकंदिया जैम्बिया हैकंदिया ठीक है दोस्तों इस जो देश की जो कैपिटल है वह लुसाका है और करंसी है दोस्तों क्वाचा ठीक है जी फिर दोस्तों अगला प्रश्न ठीक है अगले प्रश्न चलते हैं छेवां प्रश्न है नीरज चोपड़ा दोस्तों ठीक है ये नाम इस नाम बारे दसण की कोई जरूरत नहीं है ठीक है तो दोस्तों जैवलिन दे विच है गोल्ड मैडल लेके आए हैं ओलंपिक्स दे विच ठीक है और दोस्तों इन्हों की इस उपलब्धि लई ही क्योंकि 7 अगस्त को इन्होंने यह जो मैडल जितया सी तो उसको असी जो है जैवलिन थ्रो डे के रूप दे विच है दोस्तों जैवलिन थ्रो डे दे विच है मनावांगे इस महीने दे विच है दोस्तों दो नवे डे जो है एड ऑन होए ने वो केड़े दो डे दोस्तों लेकिन उस तो पहला अनुरीत ने दस दिता आकाशदीप अनुपम ने कि ये जो प्रेजिडेंट बन सकते ने बने नहीं ने उन्हों का नाम है अब्दुल गानी बरादर वेरी गुड जी अब्दुल गानी बरादर दोस्तों ठीक है तो दोस्तों 14 अगस्त है ये प्राइम मिनिस्टर ने जी होरर डे ठीक है पार्टीशन होरर डे रूप दे विच कहा है कि मनावांगे अते जैवलिन थ्रो डे है 7 अगस्त नूं तो दोस्तों वर्ल्ड एथलैटिक्स मैन जैवलिन थ्रो रैंकिंग दे अकॉर्डिंग ठीक है दुनिया विच जो जैवलिन थ्रो रैंकिंग हुंदी है उस दे अकॉर्डिंग है ये जो इंडियन जैवलिन थ्रोअर ने नीरज चोपड़ा उन्होंने किवीं पोजिशन से रखा गया दूजी तीजी या चौथी और दोस्तों जर्मनी के किहड़े प्लेयर है जिसनों ये पहला रैंक है हासिल होया दोस्तों ठीक है तो नीरज चोपड़ा जो है इंटरनेशनल रैंकिंग दे विच किहड़े स्थान के उपर है और जर्मनी का किहड़ा प्लेयर है जिसनों नंबर वन जो पोजिशन है वह मिली है जी ठीक है तो जी जो है जय सलंकी दस रहे जी बिल्कुल ठीक रजिंदर धालीवाल सारे बच्चों ने सही दस्या है ठीक है नीरज चोपड़ा है दोस्तों ही गोट सैकेंड पोजिशन अते जर्मनी का यह जो जैवलिन थ्रोअर है दोस्तों जोहान वेटर तो जोहान वेटर दोस्तों है फर्स्ट पोजिशन है जो मिली है जो है इस रैंकिंग दे विच ठीक है तो इस नाम याद रखना है जोहान वेटर ठीक है ही गोट फर्स्ट पोजिशन इन द वर्ल्ड जैवलिन थ्रो रैंकिंग अते दोस्तों जैवलिन थ्रो डे 7 अगस्त अते दोस्तों जो है पार्टीशन होरर डे 14 अगस्त जिस दिन पाकिस्तान अपनी जो है आजादी सैलीबरेट करता है ठीक है जी असं 15 अगस्त को अपनी आजादी सैलीबरेट करते हैं अते नाल ही नाल जल्दी नाल दसो कि भारत दे नाल दोस्तों 15 अगस्त नूं होर किहड़े किहड़े देश ने जो आजादी सैलीबरेट करते हैं जी ठीक है मैं अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं सत्तवां जो प्रश्न है दोस्तों असी जो है परसों भी किया सी जो है बड़े सारे पुरस्कार दिए गए सी वीरता नाल जुड़े हुए दसना है कि इन्हां विचों किहड़े पॉइंट ठीक ने किहड़े पॉइंट गलत ने ठीक है तो दोस्तों पहला पॉइंट है बाबू राम अते अल्तफ हुसैन भट्ट नूं जो दोस्तों जम्मू कश्मीर पुलिस तों बिलोंग करते हैं इन्हां नूं मरन तों बाद दोस्तों बाबू राम नूं अशोक चक्कर अते अल्तफ हुसैन नूं कीर्ति चक्कर नाल है जो है दोस्तों नवाजा गया है ठीक है जी अशोक चक्कर दोस्तों ये शांति दे वेले उस दिन भी मैं थोनू दस्या सी एक दोस्तों अवार्ड हुंदे ने जंग वेले एक हुंदे ने शांति वेले
वॉर टाइम पीस टाइम। दोस्तों वॉर टाइम ते जंग वेले सब तो वड्डा पुरस्कार हुंदा है परमवीर चक्र पीवीसी परमवीर चक्र। दोस्तों तुहानूं शायद याद होएगा विक्रम बत्रा नूं मिलिया सी, अजकल एक मूवी आई हुई है ना एमेजॉन दे उपर एक विक्रम बत्रा दे उपर, नाम मेरे याद नहीं आ रहा, शायद तुसीं देख भी लई होवे ठीक है। अते दूसरों दूसरे अवार्ड हुंदे ने शांति दे टाइम ते, शांति दे टाइम ते ये जो अवार्ड हुंदे ने दोस्तों सब तो वड्डा अवार्ड हुंदा है शांति दे टाइम ते अशोक चक्र। अते दूजा सब तो वड्डा जो अवार्ड हुंदा है दोस्तों शांति दे वक्त है वो हुंदा कीर्ति चक्र। अते जो अशोक चक्र है ये दोस्तों जो है आर्मी नूं भी मिल सकदा है अते आम लोगों नूं भी मिल सकदा है जी, खास गल है इसकी ठीक है। हाँ जी तां जी जो है वासु कह रहे ने सर अमरुल्ला सलेह डिक्लेयर्ड हिमसेल्फ एज केयर टेकर प्रेजिडेंट। ओके ओके वासु ठीक है, केयर टेकर उन्होंने अपने आप नूं है कोशिश जरूर कर लिया होगा जी ठीक है। तां जी दमन सिंह वेरी गुड, कोंगो है ठीक है, कोंगो के नाल नाल वैसे साउथ कोरिया है ठीक है, वह भी अपने आप नूं 15 अगस्त नूं है जो दोस्तों सैलीब्रेट करते हैं इंडिपेंडेंस डे। अते शेर शाह उस मूवी का नाम। तो दोस्तों इतने पहला पॉइंट से अशोक चक्र कीर्ति चक्र मिले है बाबू राम अल्तफ हुसैन। 275वें इंडिपेंडेंस डे का थीम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, नेशन फर्स्ट ऑलवेज फर्स्ट ठीक है, नेशन फर्स्ट ऑलवेज फर्स्ट ठीक है। तुम एक बार लिख के मैं जरूर दसो सारे, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थीम इस साल के आजादी दिवस का सबने लिखना है नेशन फर्स्ट ऑलवेज फर्स्ट। और तीजा दोस्तों जो रामनाथ कोविंद ने है परमवीर चक्र नाल है दोस्तों सूबेदार मेजर योगेंद्र सिंह यादव नु है दोस्तों है जो नवाजा है अवार्डी जो है परमवीर चक्र अवार्डी सूबेदार मेजर योगेंद्र सिंह ने उन्होंने कैप्टन दे रैंक नाल भी नवाजा गया है दोस्तों, उन्होंने कैप्टन बना दिता गया है ठीक है। तो दोस्तों ये तिने जो पॉइंट दसने इन्होंने के पॉइंट ठीक ने कि पॉइंट गलत ने जी ठीक है। तो दोस्तों इन्होंने तीनों ही पॉइंट साढ़े बिल्कुल ठीक ने दोस्तों, उद्दे भी अभी गल की ठीक है। तो हर एक जो पॉइंट है दोस्तों आजादी जुड़िया सूँ याद होना चाहिए ठीक है। 75 ईयर्स अमृत महोत्सव दोस्तों ठीक है, फिर उस तो बाद है जो जो ट्रेन की असी गल की दोस्तों 75 जो ट्रेन स्टार्ट हो गई, फिर जो अशोक चक्र कीर्ति चक्र बाबू राम अल्तफ हुसैन दोस्तों नेशन फर्स्ट ऑल सारिया चीज़ा सूँ पता होनिया चाहिए ने, कोई भी प्रश्न सूँ इतों आ सकता है जी ठीक है। इतने मैं फिर दोबारा तो दोस्तों दसिया है वॉर टाइम अवार्ड पीवीसी पीस टाइम अशोक चक्र कीर्ति चक्र तीजा अवार्ड होंगे शौर्य चक्कर दोस्तों, ये सारी जो लिस्ट है मैं थोड़ा इतने प्रोवाइड कर दी है जी ठीक है। दोस्तों फिर अगला प्रश्न है 8वां प्रश्न है, फिर दसना है दोस्तों कि जो गवर्नमेंट ने ठीक है नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर दोस्तों जो डिजिटल जो जो डिजिटल इंडिया लिए काम करते दोस्तों ठीक है, इंडिया का जो तुम कह लो एक टेक्निकल पार्टनर है ठीक है, NIC जो कंपनी है ठीक है, NIC जो एक तरह की ऑर्गेनाइजेशन है जो गवर्नमेंट के अधीन काम करती है। तो दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर के ठीक है दोस्तों उतों की गवर्नमेंट नाल जुड़ी स्कीमां दी जो प्रोग्रेस नू मॉनिटर कर ली है एक डिजिटल ऐप लॉन्च की गई है NIC द्वारा दोस्तों, उस ऐप का नाम की है, उस ऐप द्वारा कश्मीर के जिन्या भी जो है तरक्की लई लोगों की भलाई लई काम होणगे उन्होंने असी मॉनिटर कर सकते हैं, उस ऐप का नाम उमंग है, उस नाम का नाम इनोवेक्टर है, J&K डायरेक्ट है, महत्वच है या प्रूफ है। तो दोस्तों इस जो स्कीम का नाम है दैट इज प्रूफ 5th दोस्तों ठीक है। तो दोस्तों इसकी जो जो घोषणा है लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कश्मीर के मनोज सिन्हा जी ने दोस्तों की है ठीक है, फोटोग्राफिक रिकॉर्ड ऑन साइट फैसिलिटी इसका फुल फॉर्म है फोटोग्राफिक रिकॉर्ड ऑफ ऑन साइट फैसिलिटी दोस्तों, जो कि नेशनल इंफॉर्मेटिक सेंटर ने रीसेंटली डिवेलप की है जी ठीक है। फिर दोस्तों नौवां प्रश्न है ठीक है, नौवां प्रश्न है जी दोस्तों ग्रास की ठीक है, दी स्टडी की कहते हैं ठीक है, जिमें असं कहने ना कि जी पापूलेशन की स्टडी की कहें दोस्तों, बहुत बार प्रश्न आता है असं जी डेमोग्राफी कहने ठीक है जी, प्लांट्स की स्टडी की कहें फ्रूट्स की स्टडी की कहें, उस तरह ग्रास की स्टडी दोस्तों की कहें जो असं घा कहते हैं खास ठीक है, उसकी स्टडी बोलते हैं एग्रोस्टोलॉजी ठीक है। याद रखना स्टैटिक का एक क्वेश्चन है मिसलेनियस का तुम्हें आ सकता है। तो दोस्तों एग्रोस्टोलॉजी ठीक है जी। तो दोस्तों इस दे नाल ही अज के जो करंट अफेयर ने दोस्तों उन्हों का समापन होंगे, लेकिन साडा सैशन समाप्त नहीं होंगे दोस्तों, लास्ट जो साडा फेस है जी जिसे तुम्हें पता है कि प्रीवियस ईयर पेपर असं करा ठीक है, लेकिन उस तो पहला एक बार फिर चाहूंगा दोस्तों एक बार समझ आ रहा कि नहीं आ रहा यस नो लिख के जरूर दस दवो, जे यस है तो एक बार दोस्तों फिर साडा सैशन है, जिन्हें स्टूडेंट्स ने लाइक नहीं किया लाइक जरूर कर दो अते दोस्तों शेयर भी कर दो दोस्तों, ये अखीर के जो 5-10 मिनट ने बहुत बेनीफिशियल ने स्टूडेंट्स लिए, स्पैशली जिन्हों के एग्जाम्स ने कोऑपरेटिव SI कॉन्स्टेबल PSPCL एक्साइज उन्होंने बहुत ही ज्यादा बेनीफिशियल ने जी ठीक है। तो दोस्तों जो है वधदे हां जी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की तरफ ठीक है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दे विच है दोस्तों कुछ क्वेश्चन जो अज मैं लेके आया, पहला प्रश्न है जी कि दोस्तों दसना है कि किस स्टेट दे विच है
सैफरॉन दी दोस्तों, सैफरॉन मतलब जो केसर दी जो खेती है सब तो ज्यादा होंगी है। तो दोस्तों इसका सही आंसर है दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर। दोस्तों जो केसर है, केसर नाल जुड़ी जो इतने ये भी दसदा जम्मू एंड कश्मीर का जो जोग्राफिकल इंडीकेटर है, बहुत सारे स्टूडेंट्स मैं ऑलरेडी दस चुका जोग्राफिकल इंडीकेटर मतलब जिवें पंजाब का मक्की की रोटी सरों का साग है, कांगड़ा की चाह है दोस्तों, ठीक है तिरुपति बालाजी के लड्डू ने, केरला के स्पाइसिस ने, मुंबई का वड़ा पाओ है दोस्तों, या फिर तुम कह लो कि जो दोस्तों महाराष्ट्र के जो चप्पल है कितों की चप्पल मशहूर है मेरे एग्जैक्टली नाम नहीं याद आ रहा है, ठीक है जिवें पटवारी के आया उड़ीसा की साड़ी है। तो दोस्तों सारे सारे की ने जोग्राफिकल इंडीकेटर ने, ठीक है। और जम्मू कश्मीर नाल जुड़ी दोस्तों असी रीसेंटली तीन चार दिन पहला खबर भी पढ़ी सी, खबर की सी, खबर सी दोस्तों वह एक रेवोल्यूशन नाल जुड़ी दोस्तों जो है जो रेवोल्यूशन केड़ी रेवोल्यूशन सी जी मेरे फिर कल भी मैं थोड़ा पढ़ाते पढ़ाते ध्यान दे विच नहीं रहा मेरे, ठीक है। तो दोस्तों जो लवेंडर नाल जुड़ी दोस्तों लवेंडर नाम का यह जो प्लांट है, ठीक है, जिस तो बहुत सारिया जो अगरबत्तियां खुशबुआ या परफ्यूम्स बनते हैं। तो दोस्तों जो रेवोल्यूशन से केड़ी रेवोल्यूशन से वो भी मैं जल्दी ना दसो। और कोल्हापुरी चप्पल, हाँ जी थैंक यू सो मच एवरीवन। तो दोस्तों वो जो लवेंडर नाल जुड़ी रेवोल्यूशन से वो भी सानू पता होनी चाहिए है। फिर दोस्तों थाटेकर बर्ड सेंचुरी दोस्तों कितने है, ये दोस्तों है केरला के थाटेकर बर्ड सेंचुरी। इस ही दोस्तों जो मोस्ट इंपोर्टेंट जो बर्ड सेंचुरियां वैटलैंड सानू पता होने चाहिए ने, ठीक है। इवन जो रीसेंटली दो तीन दिन पहला दोस्तों रामसर कन्वेंशन के अकॉर्डिंग इंडिया दियां जो चार नवियां जो दोस्तों वैटलैंड है जो है इंक्लूड किया गया वो साढ़े लिए चारों इंपोर्टेंट ने, ठीक है, जिन्हां विचों दो हरियाणे दे विच ने अते दो गुजरात दे विच ने। थैंक यू सो मच पर्पल रेवोल्यूशन लवेंडर नाल जुड़ी है। तो दोस्तों ये जो दो हरियाणे दे विच ने जो एक शायद सुल्तानपुर जो है नैशनल पार्क है, दूसरा दोस्तों जो है एक भड़वाल जो सेंचुरी सी, ठीक है, दो गुजरात दे विच सी, ठीक है, उन्होंने नाम मेरे माइंड दे विच नहीं है, जे तुहानू याद है तो जरूर एक बार मैनू दस दिओ जी, ठीक है। तो दोस्तों हरजिंदर कौर थैंक यू सो मच। तो दोस्तों वो दोनों भी थोड़ा जरूर पता होने चाहिए ने, वो चारों एटलीस्ट जरूर। इस तो अलावा गिर नैशनल पार्क गुजरात है दोस्तों, काजीरंगा असम है, रानी झांसी नैशनल पार्क दोस्तों जो है वो थोड़ा पता है, अंडमान निकोबार है, सारी सारी थोड़ा याद जरूर होने चाहिए ने, काजल लामजो मणिपुर है, एटलीस्ट ये 10-12 की लिस्ट जरूर पता हो, ज्यादातर क्वेश्चन उतों ही बन जाता है जी, ठीक है। फिर दोस्तों जो है अगला क्वेश्चन है कि भारत सब तो ज्यादा जो अपनी जो बाउंड्री है, ठीक है, लैंड बाउंड्री है किहड़े देश नाल है दोस्तों शेयर करते हैं, साड़ी जो लैंड बाउंड्री है सब तो ज्यादा असि किहड़े देश नाल है दोस्तों, पाकिस्तान नाल, नेपाल नाल, चाइना, बंगलादेश, श्रीलंका, म्यांमार किहड़े नाल असि शेयर करते हैं। तो दोस्तों इसका सही आंसर है दैट इज द बंगलादेश जी, ठीक है। तो सब तो ज्यादा बाउंड्री असि इन्हां नाल है शेयर करते हैं। और दोस्तों लास्ट दे विच है कि ये जो रिवर्स ने दोस्तों असि दसना है किहड़े शहर नाल जुड़े हुए ने। तो दोस्तों जो कृष्णा है ये विजयवाड़ा नाल जुड़िया होया है दोस्तों, महानदी है ये जो है कटक नाल जुड़िया होया है, जो गोदावरी है दोस्तों नासिक नाल जुड़े है, अते नर्मदा है जबलपुर नाल जुड़े हुआ है, ठीक है। तो ये तुसी देख सकते हो बाद दे विच तुहाडे कोल ही आ जाणगे, ठीक है। अते जो है अनुरीत कौर थैंक यू सो मच सुल्तानपुर एंड भिडवासा इन हरियाणा एंड थोल एंड बदवाना गुजरात दे विच, ठीक है। तो गुजरात दे विच जो थोल लेक अते बदवाना ये रामसर कन्वेंशन दे विच इनक्लूड कर ले गए ने। इसे दे नाल दोस्तों तुहानू याद होगा रामसर कन्वेंशन दे विच भारत दीआं 46 जो है वैटलैंड या जो बर्ड सेंचुरीज ने वो इंक्लूड हो चुकी ने यूनैसको की वर्ल्ड हैरीटेज लिस्ट के साडा नंबर है 40 पहुंच चुका है दोस्तों, थोड़ा याद होएगा। और इस जो रीसेंटली इंक्लूड हुई सी वो हुई सी गुजरात की ढोलावेरा सिकरी, उस दोस्तों जो है तेलंगाना के जो रामप्पा टैंपल जिसमें अभी रुद्रेश्वरा टैंपल भी बोलते हैं जो 30वीं शताब्दी दोस्तों बनाया गया से, रामप्पा उसका जो आर्किटेक्चर से उसने दोस्तों बनाया सी, इसनों जो है ककटिया आई थिंक काकटिया अंपायर ने दोस्तों बनाया सी, नाम कुछ शायद काकटिया कुछ इस तरह का मिलता जुलता है, मैंने एग्जैक्टली याद नहीं है, शायद काकटिया से उन्होंने दोस्तों 3 शताब्दी के इसको बनाया सी। तो दोस्तों ये मेरे आज के प्रश्न से। फिर एक स्लाइड मैं दोस्तों जो है थैंक यू फॉर वॉचिंग तो पहले खाली छड़ी हुई है। तो दोस्तों वो मैं क्यों खाली छड़ी हुई है, तो दोस्तों मैं दो तीन चीज़ा हैं दोस्तों, कल तो मैं थोड़ा कोशिश कराँगा कि जो जो थोड़ा फास्ट इनू कंप्लीट करके है, लास्ट के 5 मिनट है जरूर थोनों है बैंकिंग बारे थोड़ा दस्या करा, हालांकि मेरी कोशिश है कि एक 20-25 मिनट का सैशन अलग तो ही थोड़े लिए दोस्तों इस तो अलावा है मैं बनावा ताकि जिन्हें बच्चों का कोऑपरेटिव वाला पेपर है उन्होंने इसका बेनीफिट हो सके जी, ठीक है। तो दोस्तों अज मैं सिर्फ 2-3 गल्लां करांगा, ठीक है, जिवें कि दोस्तों जिवें मैं गल करा इंडिया दे विच बैंकिंग सिस्टम की, तो बैंकिंग है दोस्तों इंडिया दे विच पहला बैंक है वह 1770 दे विच है दोस्तों, ईस्ट इंडिया कंपनी ने जिसका नाम बैंक ऑफ हिंदुस्तान से। तो दोस्तों उत्थों है साढ़े हिंदुस्तान दे विच बैंकिंग की शुरुआत होंदी है। उस तो अलावा दोस्तों बहुत सारे बैंक बनते हैं, इलाहाबाद बैंक है, पंजाब नेशनल बैंक है स्पेशली, ठीक है, जो कि हिंदुस्तान का पहला अपना बैंक थी, ठीक है।
पहला अपने बैंक का मतलब है दोस्तों कि इतने पहला बैंक से जो है इंडिया के पैसों के नाल है बनाया गया सी। तो दोस्तों लाला लाजपत राय जी ने दोस्तों बैंक बनाया सी किथे, ये बनाया गया लाहौर दे विच, ठीक है लाहौर दे विच बनाया सी दोस्तों। हालांकि आजादी तो बाद ये शिफ्ट हो गया सी दोस्तों दिल्ली दे विच, ठीक है। तो फिर उस तो बाद दोस्तों 1934 दे विच है, ठीक है 1935 दे विच है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है दोस्तों, उसको मुंबई दे विच बनाया गया। अते दोस्तों इसलिए जो एक्ट पास किया गया सी, वो एक्ट पास किया गया सी आरबीआई 1934। तो 1934 दे एक्ट दे तहत दोस्तों 1 अप्रैल 1935 नूं है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बनाया गया। अते दोस्तों जो है आजादी तो बाद है 1 जनवरी 1949 नूं इस बैंक नूं है दोस्तों नैशनलाइज कर दिता गया। नैशनलाइज का मतलब की है दोस्तों, ये पहला एक प्राइवेट बैंक हुंदा सी जिसनों 5 करोड़ रुपए की लागत नाल शुरू किया गया सी। लेकिन दोस्तों 1 जनवरी 1949 नूं आजाद भारत की गौरमेंट ने दोस्तों इस बैंक नूं बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के तहत है दोस्तों सरकारी कर दिता, ठीक है जी। नैशनलाइज का मतलब है इसनों पूरी तरह है सरकारी कर दिता गया सी जी, ठीक है। तो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के तहत इसनों सरकारी किया गया, आरबीआई 1934 के तहत इसनों बनाया गया सी। दोस्तों हिंदुस्तान दे विच बड़े सारे बैंक है, पहले लगभग सारे ही बैंक है प्राइवेट होया करते सी, लेकिन हिंदुस्तान दे विच बैंकों का सरकारीकरण है इंदिरा गांधी के समय दोस्तों स्टार्ट होया। कुछ बैंक 1969 दे विच सरकारी होए, कुछ लोग कुछ बैंक 1980 दे विच सरकारी होए। तो दोनों वेले जो प्रधानमंत्री सी भारत की दोस्तों वह इंदिरा गांधी सी। तो दोस्तों ये छोटे जे 5 फैक्ट दसे ने, याद रखना अते कोशिश है कि डेली मैं 5 फैक्ट जरूर लास्ट के दसा करांगा, लेकिन एक 15-20 मिनट का सैशन दोस्तों अलग तो स्टार्ट करांगे बैंकिंग लिए। अज के 5 पॉइंट दोस्तों, पहला बैंक केड़ा है, पहला इंडियन बैंक केड़ा है, आरबीआई की स्थापना किस एक्ट के तहत हुई, आरबीआई दोस्तों नैशनलाइज किस एक्ट के तहत होया, बैंकों का सरकारीकरण दोस्तों कदों होया सी, ठीक है। अते दोस्तों उस वक्त प्रधानमंत्री कौन सी, ये जरूर सानू पता होना चाहिए, ठीक है। हाँ जी, तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद सब का, ठीक है। अते दोस्तों सवेरे सवेरे तुम मैनू देखते हो, मेरे करंट अफेयर देखते हो दोस्तों, जो है मैं उम्मीद कर दें कि दोस्तों सवेरे सवेरे जो थोड़ा इन्ना जोश दोस्तों इन्ना मोटिवेशन थोड़े च भर सकता, ताकि सारा दिन थोड़ा है पॉजिटिव जाए, अते दोस्तों थोड़ा जो हर काम है वह जो है हंसते हंसते हो जाए। तो थैंक यू सो मच दोस्तों, हैव ए वेरी वेरी नाइस डे।